Hello friends, earlier we have discussed about the compound microscope as well as simple microscope. Especially if you remember compound microscope, then remember the diagram especially about the size of the objective lens and eyepiece lens. So related with the compound microscope, we can say the size of objective lens is smaller than the eyepiece lens. Just remember the diagram. Now, today we are going to discuss about the astronomical telescope, in which the size of the objective is larger than the size of the eyepiece. We can say focal length also. In compound microscope, focal length of eyepiece is smaller than focal length of eyepiece. Here, for the astronomical telescope, we can say size and focal length of objective is greater than size and focal length of eyepiece. Now, first of all, remember, in which case we are using the astronomical telescope? Exactly, for the observing celestial body. To observe the celestial body, we are using astronomical telescope. Like for the compound microscope is used to observe micro object. Ke jo bhi aise micro objects hai, aise koi slide hai, usko tumhe aise enlarge karke dekhni hai, tab hum wahan par aise compound microscope use karte hai, which is available in laboratory. Ab telescope bolenge tab wo aise celestial body ke liye, matlab jo बहुत दूर है और उसको हमें थोड़ा बहुत ऐसे नियरर देखना है, देन वी आर यूजिंग एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप. तो पहले उसका आप डायग्राम देखते हैं. जैसे बोला हमने कि टेलीस्कोप साइज ऑफ द ऑब्जेक्टिव इज ग्रेटर देन आईपीस. तब अगर हम बोले कि ये कोई भी एक हमारा ऑब्जेक्टिव लेंस, दिस इज प्रिंसिपल एक्सिस. Now, whatever the rays coming from the far object are parallel to each other. That's why if we consider the rays which are parallel to each other, but by making angle alpha with the objective lens, by making angle alpha with the principal axis of objective lens, rays coming from the far object parallel to each other to A. लेकिन यहां पर मैं कैसे कंसीडर करनी है कि वो प्रिंसिपल एक्सिस से कुछ एंगल बनाए. मतलब ऐसी कोई रेस लेते हैं एंड इफ द रे पास थ्रू ऑप्टिकल सेंटर देन विदाउट डेविएशन इट विल मूव. सेकंड रे व्हिच इज पैरेलल टू द इनिशियल, but this ray is refracted and both the rays cross at a point A, then we can say image of the any object is formed as a AB. So AB is the image of the celestial body which we are observing through telescope. So objective lens form image of the object as a AB. Now, whatever the rays, whenever it's passed through the eyepiece, ये रेस यहाँ से पास होगी. अगर हम यहाँ से ऑब्जर्व कर रहे हैं, the lens which is nearer to the eye is called eyepiece. Then we know the light travels in straight path. इसी रेस को हम कैसे पीछे एक्सटेंड कर देंगे, then we can say the rays coming from the A's B's, means the final image of AB is formed as a A's B's. So high magnified image form होगी, and this distance is also
कंसीडर एस डी। अब एक और रे अगर हम यहां से ले विच इज पास थ्रू द बी एंड बाई मेकिंग एंगल बीटा विद द प्रिंसिपल एक्सिस, यहां पर बोल देते हैं ये एंगल अल्फा, देन ऑपोजिट एंगल ऑल्सो अल्फा। क्लियर? करना है हमें इक्वेशन ऑफ द मैग्निफिकेशन फॉर द एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप, बट फॉर द मैग्निफिकेशन वी नीड रेशियो ऑफ हाइट ऑफ इमेज टू द हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, लेकिन स्पेशली फॉर द टेलीस्कोप व्हेन एवर वी आर ऑब्जर्विंग द सेलेस्टियल बॉडी, सेलेस्टियल बॉडी की जो एक्चुअल साइज है वो हमें मालूम नहीं है, हमें हाइट ऑफ इमेज तो भी ले सकते भी बट हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट एक्चुअली हम ले नहीं सकते। दैट्स व्हाई यहां पर ये जो मेथड है वो एप्लीकेबल नहीं है कि मैग्निफिकेशन, तब मैग्निफिकेशन के लिए हमें एक दूसरा फॉर्मूला करना पड़ेगा। फोर एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप द मैग्निफिकेशन, द फॉर्मूला फॉर द मैग्निफिकेशन इज रेशियो ऑफ द एंगल फॉर्म बाय द फाइनल इमेज विद आई पीस टू द एंगल फॉर्म बाय द ऑब्जेक्ट विद ऑब्जेक्टिव। अब ये एंगल सेम है तो ये अल्फा भी, ये इमेज का एंगल भी हम बोल सकते हैं, तो फाइनल इमेज का जो भी एंगल बना विद आई पीस और ऑब्जेक्ट का जो एंगल है विद ऑब्जेक्टिव, उन दोनों का रेशियो होगा मैग्निफिकेशन फॉर द टेलीस्कोप। हियर वी कैन से कि व्हाटएवर द रेज आर पैरेलल, तब यहां पर ये जो इमेज बनेगी वो कहां पर बनेगी, क्योंकि इट इज नियरर टू द फोकस ऑफ ऑब्जेक्टिव, दैट्स व्हाई दिस इज द फोकल लेंथ ऑफ ऑब्जेक्टिव एंड दिस डिस्टेंस इज फोकल लेंथ ऑफ आईपीस। Then FO plus FE we can say it is optical length of the astronomical telescope. चलो अब specially for the magnification के लिए बोले, then magnification in case of telescope M is equal to it is the ratio of एंगल फॉर्म बाय फाइनल इमेज विद आई पीस डिवाइडेड बाय एंगल फॉर्म बाय ऑब्जेक्ट विद ऑब्जेक्टिव लेंस। देयरफॉर वी कैन से इसे बीटा अपॉन अल्फा, बस अगर बीटा और अल्फा के अगर कोई भी एक वैल्यू मिल जाए तो हमें इक्वेशन मिलेगी। देयरफॉर जस्ट कंसंट्रेट ऑन द डायग्राम, और डायग्राम में हमें कैसा ट्रायंगल मिलेगा एंड फ्रॉम दैट ट्रायंगल if we use tan beta function in rays which are close to the principal axis, that is why alpha or beta approximate small होगा, इसीलिए tan beta approximate beta is equal to opposite मतलब AB और adjacent मतलब FE, same thing for the alpha is it tan alpha, तो ये ट्रायंगल के लिए ऑपोजिट AB एंड एडजेसेंट होगा FO। देयरफॉर इफ वी यूज द फॉर्मूला मैग्निफिकेशन से बीटा अपॉन अल्फा, अगर बीटा अपॉन अल्फा का रेशियो लेंगे AB विल बी कैंसिल एंड डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर इन न्यूमेरेटर वी कैन से FO अपॉन FE, दैट मैग्निफिकेशन of telescope is FO upon FE. Now we can say
इफ यू वांट टू इंक्रीज द मैग्निफिकेशन ऑफ टेलीस्कोप देन वी हैव टू इंक्रीज द फोकल लेंथ ऑफ आईपीस एंड वी हैव टू डिक्रीज द फोकल लेंथ वी हैव टू इंक्रीज द फोकल लेंथ ऑफ ऑब्जेक्टिव एंड वी हैव टू डिक्रीज द फोकल लेंथ ऑफ आईपीस बाय इंक्रीज द फोकल लेंथ और साइज ऑफ द ऑब्जेक्टिव और डिक्रीजिंग द फोकल लेंथ और साइज ऑफ द आईपीस वी कैन इंक्रीज द मैग्निफिकेशन ऑफ द एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप एंड अब अगर आप टेलीस्कोप से रिलेटेड ऑप्टिकल लेंथ बोले कई बार क्वेश्चन आएगा कि व्हाट इज द ऑप्टिकल लेंथ ऑफ द टेलीस्कोप देन ऑप्टिकल लेंथ ऑफ द टेलीस्कोप इज एल ग्रेटर देन और इक्वल टू एफ ओ प्लस एफ ई मतलब इन दोनों का एडिशन से थोड़ा ज्यादा वी कैन से इन फॉर सॉल्विंग न्यूमेरिकल वी विल यूज एल एज ए एफ ओ प्लस एफ ई तो ये इक्वेशन एफ ओ अपॉन एफ ई और ये इक्वेशन फॉर द ऑप्टिकल लेंथ एल इज इक्वल टू एफ ओ प्लस एफ ई इजीली वी कैन डिराइव आइदर मैग्निफिकेशन या फिर फोकल लेंथ ऑफ ऑब्जेक्टिव एंड आईपीस कोई भी ऐसे दिया होगा मैग्निफिकेशन तो हमें एफ ओ या एफ ई ये दो इक्वेशन से मिलेगा देन फॉर द एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप जस्ट रिमेंबर द इक्वेशन मैग्निफिकेशन एफ ओ अपॉन एफ ई एंड ऑप्टिकल लेंथ इज एफ ओ प्लस एफ ई अब ये जो भी टेलीस्कोप है उसको बोलते हैं रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप बिकॉज द रेज आर रिफ्रैक्टेड बाय द लेंस दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप एंड ये टेलीस्कोप से हमें इमेज जो मिलेगी वो एज ए इनवर्टेड इमेज मतलब जो ऑब्जेक्ट है उसकी हमें इनवर्टेड इमेज मिलती है फाइनल इमेज इज ऑल्सो इनवर्टेड इमेज अब अगर इसको हमें इरेक्ट इमेज करना है देन वन मोर लेंस शुड बी प्लेस्ड बिटवीन इमेज मतलब फर्स्ट इमेज फॉर्म बाय द ऑब्जेक्टिव एंड आईपीस मतलब इन दोनों के बीच में अगर हम कोई भी एक एक्स्ट्रा लेंस रख दे तब ये जो इमेज है उसकी हमें उसकी इन्वर्टेड मतलब इन्वर्टेड की इन्वर्टेड इमेज मतलब हमें इरेक्ट इमेज मिलेगी एंड दिस टाइप ऑफ टेलीस्कोप इट्स कॉल्ड टेरेस्ट्रियल टेलीस्कोप याद रखो कि टेरेस्ट्रियल टेलीस्कोप के अंदर क्या है देन टेरेस्ट्रियल टेलीस्कोप के अंदर वन एक्स्ट्रा पेयर ऑफ द लेंस इज केप्ट बिटवीन फर्स्ट इमेज फॉर्म बाय द ऑब्जेक्टिव एंड आईपीस मतलब इमेज और आईपीस के बीच में एक हम ऐसे एक्स्ट्रा पेयर ऑफ द लेंस रख दे तब उसका नाम बोलेंगे हम टेरेस्ट्रियल टेलीस्कोप बट दिस टेरेस्ट्रियल टेलीस्कोप ऑल्सो रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप अब रिफ्रैक्शन होगा मतलब जो रेज है वो ऐसे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाएगी और ये जो लाइट होती है वो वैसे व्हाइट लाइट होगी मतलब बाहर से जो भी लाइट आएगी वो हम ऐसे व्हाइट लाइट बोलेंगे जैसे ही लेंस के अंदर मीडियम ट्रांसपेरेंट मीडियम में एंटर होगी तो रिफ्रैक्शन के साथ उसका डिस्पर्जन भी होगा मतलब जो भी टेलीस्कोप है एस्ट्रोनॉमिकल या फिर टेरेस्ट्रियल टेलीस्कोप उसमें थोड़ी बहुत उसकी हम डिफेक्ट बोलेंगे तो डिफेक्ट इन द सेंस कि हमें यहाँ पर एक इमेज की जगह पर हमें ऐसे मल्टीकलर इमेजेस मिलेंगे और वो डिफेक्ट को यहाँ पर बोलते हैं एबरेशन तो देर आर टू टाइप्स ऑफ एबरेशन फॉर द टेलीस्कोप एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप एज वेल एज टेरेस्ट्रियल टेलीस्कोप कि एक की जगह पर हमें मल्टी कलर में मिलती है उसको बोलते हैं हम क्रोमेटिक एबरेशन और कोई भी पॉइंट लाइक ऑब्जेक्ट है उसको अगर तुम ऐसे एंगलाइज करके देखो तब हमें कहीं कई बार उसकी ब्लर इमेज दिखती है तो उस एबरेशन को डिफेक्ट को बोलेंगे हम स्फेरिकल एबरेशन तो इन टेलीस्कोप यूजुअली टू टाइप्स ऑफ एबरेशन टू टाइप्स ऑफ डिफेक्ट्स आर ऑब्जर्व स्पेशली इन रिफ्रैक्टिंग मतलब जो भी टेलीस्कोप लेंस से बनते हैं यूजुअली टू टाइप ऑफ डिफेक्ट्स
observed. Two types of aberration are observed. One, we can say chromatic aberration. Second, spherical aberration. The chromatic aberration मतलब एक इमेज की जगह पर हमें मल्टी कलर में इमेज मिले ड्यू टू द डिस्पर्जन ऑफ द लाइट, दैट इज कॉल्ड क्रोमेटिक एबरेशन. एंड स्फेरिकल एबरेशन मतलब जो पॉइंट लाइक ऑब्जेक्ट है अगर उसको हम थोड़ा बहुत एनलार्ज करके थोड़ा ऐसे बड़ी साइज करके देखने जाए तो उसकी ब्लर इमेज हमें मिल जाती है, तो हमें उसकी इमेज क्लियर नहीं दिखेगी. दिस इज कॉल्ड स्फेरिकल एबरेशन. द टू टाइप ऑफ एबरेशन आर ऑब्जर्व इन टेलीस्कोप. अब यहां पर अगर हम ऑब्जर्व करें कि हमें कोई भी ऐसे फोकल लेंथ या ऑब्जेक्टिव के से फोकल लेंथ दे रखी है तो इजीली हमें उसका मैग्निफिकेशन मिलेगा और वो मैग्निफिकेशन से रिलेटेड से हमें फोकल लेंथ ऑफ ऑब्जेक्टिव एंड आईपीस मिल जाएगी. अब हमने बोला कि उसमें डिफेक्ट मतलब एबरेशन भी है. अब वो एबरेशन रिमूव करने के लिए एक और टेलीस्कोप डेवलप हुआ. दिस इज कॉल्ड रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप. मतलब लेंस की जगह पर हम ऐसे मिरर यूज करें तो मिरर जो रेस को रिफ्लेक्ट करेंगे. तभी कोई एक मीडियम में से दूसरे मीडियम में रेस जाएगी नहीं. दिस टाइप ऑफ टेलीस्कोप आर कॉल्ड रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप. और द फर्स्ट टेलीस्कोप इज formed by the Cassegrain, that's why it is called Cassegrain telescope. To remove the defects aberration in refracting telescope, the telescope is developed, it's called reflecting or Cassegrain telescope, in which mirrors are used. अगर उसका हम कंस्ट्रक्शन देखें तो कुछ ऐसा कि दिस वन इज अ ट्यूब ऑफ द टेलीस्कोप. और उसके एंड पॉइंट पर वन कॉनकेव मिरर इज प्लेस्ड. Now, later in the telescope, we can say rays coming from the far object. These rays are parallel to each other. And these parallel rays are reflected from the reflecting surface of concave mirror and it is focused, otherwise concentrated at the focus of the concave mirror. So here concave mirror is also called as a primary mirror. This is called primary mirror. So this is the focus of the primary mirror. मतलब अब यहाँ पर अगर हम हमारी आंख रखें तो हमें जो भी ऑब्जेक्ट है उसकी हमें इमेज मिलेगी. But it is not possible to go inside of the telescope. ऐसे हम कभी भी इसके अंदर जाकर नहीं देखते. तब जो भी उसका रिफ्लेक्शन का पाथ है उसमें दूसरा मिरर लगता है, दैट इज कॉन्वेक्स मिरर. दिस इज कॉल्ड सेकेंडरी मिरर. ये हमारा कॉन्केव दैट इज प्राइमरी मिरर, इसको बोलेंगे हम सेकेंडरी मिरर. देन व्हाटएवर द रेज आर रिफ्लेक्टेड फ्रॉम द प्राइमरी मिरर ऑन द पाथ वन कॉन्वेक्स मिरर इज कैप्ट, देन कॉन्वेक्स मिरर अगेन रिफ्लेक्ट द रेज. और अगर यहां पर हम छोटा सा ऐसे होल कर दें तब हमें यहां से उसकी इमेज दिखे. तो व्हाटएवर द रेज इज पास थ्रू द आईपीस, यहां पर अगर हम आईपीस रखें तो जो भी ऑब्जेक्ट है उसकी हमें इमेज मिलेगी. एंड वी कैन इजीली रिमूव द स्फेरिकल एबरेशन एंड क्रोमेटिक एबरेशन ऑब्जर्व इन रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप. यहां पर रेज का रिफ्लेक्शन हो रहा है
इसलिए बोलेंगे इसको रिफ्लेक्टिंग और कैसे सबसे पहले कैसे ग्रैंड साइंटिस्ट ने बनाया, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड कैसे ग्रैंड टेलीस्कोप। अब यहाँ पर सिर्फ रिफ्लेक्टिंग और कैसे ग्रैंड टेलीस्कोप के लिए हमें बस हमें इतना ही करना है। यहाँ पर स्पेशली वी कैन से द साइज ऑफ द कॉनकेव मिरर इज मोर देन कॉन्वेक्स मिरर, देयरफॉर द फोकल लेंथ ऑफ द कॉनकेव मिरर या प्राइमरी मिरर इज ग्रेटर देन सेकेंडरी मिरर आल्सो। वो तो हमें डायग्राम से क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर हमें इसका कोई मैग्निफिकेशन का कोई फॉर्मूला करना नहीं है, ओनली द इंफॉर्मेशन अबाउट द रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप। अब ऐसे अलग अलग रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप इस कॉन्सेप्ट से बहुत सारे अलग अलग हमें देखने को मिलेंगे ऐसे, बट दिस इज द बेसिक ऑफ कैसेग्रेन या फिर रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप।